Assalamu alaikum to everyone. This is Nabil, your instructor for physics and math. I welcome you all to our online class of mathematics of year 10. I hope you all are fine. And Bilal, I hope you all are fine and your families and friends all are very fine and in this pandemic situation. And all of you are well aware of the precautions and SOPs you have to follow. And I hope, being an educated citizen, you all are following that and maintaining a social distance and preventing yourself and others to be affected by this virus as much as you can. So in the name of Allah, we start our session. Rabbish rahdi sadri wa yassirli amri wa hlul ubdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, students, so since it's our first class, so I will clear some points over here. We will start a session in the name of Allah and with the recitation of Holy Quran, and all of you will be muted throughout the session to avoid any distortion, okay, and any disturbance in the lecture. The second thing is, you can raise your hands if you want to ask any question. All of you can see there's an option of raise hand in your chat option. When you click on that, you can raise your hand. So I can see who of you wants to ask the question. And apart from this, all of you are supposed to open your cameras. Like right now, none of you has started the video. So what you have to do, you have to turn on your cameras. Hello Aisha, how are you? Hello Tanisha, how are you? Tania, Mariam, and Faris. Still, I have Abdul Rafi, Alian, Aisha Rizwan, and Bilawal. I don't know who's this. So all of you are supposed to turn on your cameras. Hello, Naveed. And all of you, hello, Rafi, are supposed to join the meeting with your name, with your own name. Okay? All of you are supposed to join the meeting with your own names. Because we have to avoid any disturbance in the class. So make sure you are joined with your own name. Bilal, thank you for changing your name. Still, there is a student with the name Galaxy A30. So if there is someone whose camera is not turned on, and if someone, Aisha is one. Aisha is saying that she cannot open the video. Aisha, why is that so, my dear? My dear, you have to start the video and at least you have to join with your own name. Shahood is here, Alian is here, and Aisha Rizwan is here. Okay, Aisha, wait a second. Let me read your chat. Okay, Aisha. Aisha, get it done on the early basis, so you can join the video as well next time. Okay. I hope you all are fine. Bilal, I need you to turn on the camera. Alian, Naveed, Faris, Shahood, all of you are supposed to turn on the cameras, my dear. Okay, what I will do, I will put you in the waiting room if you are not with your name and cameras open. And unless you figure it out, the problem, you will be there. Then I will make you admit again in the class. Okay. So what are you, all of you are supposed to do? You have to join the class while being muted. And then what we will do, you can raise your hand if you have any question. Okay. How can you raise your hand? There's an option in the chat. Raise hand option. All of you can check. If you go to the chat menu, there is an option which is saying
raise hand. So you can raise your hand and I will see who want to ask any particular question. Okay. Clear everyone? It's pretty simple. Okay, students. So now I will call your names and you have to just wave me back to confirm me whether you can hear me properly or not. Okay, Aisha, can you hear me? Hello, Aisha. Can you wave me back? Okay, fine. Tanisha. Hello, Tanisha. Tania. Hello, Tania. Can you wave me back? Can you hear me? Tania, can you hear me? You can wave me back. You can wave me back like this. Okay, Abdul Rafi. Hello, Paris. Paris Saab, how are you? Oh, Naveed Saab, how are you? Okay, my students. So here I welcome you all and congratulate all of you to being in the matric class now. And we will start our mathematics. All of you are well aware that your syllabus is not changed since you are in matric. But the coming 9th class, their syllabus and pattern is changed now. So you have to cover all the chapters in the same class. You have 19 chapters in the physics and 15 chapters in mathematics. Okay. Out of which few chapters you have covered in the 8th class. But what we will do, we will recall all those chapters again. Okay. So there is no need to worry ki agar bhai mujhe confusion hai aur mujhe to samajh mein nahi aaya tha ya maine nahi padha tha. तो अब मैं क्या करूं, तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं है, हम वो सब रिव्यू करेंगे, आपको कोई घबराने की बात नहीं है। पहला चैप्टर है बच्चों सेट का, जिसके अंदर हमने सेट्स के बारे में पढ़ना है। चैप्टर नंबर 2 है आपका इंडाइसेस वाला चैप्टर है, सिस्टम ऑफ रियल नंबर्स का। थर्ड चैप्टर आपका लॉगरिथम का है। अच्छा, आप लोग बच्चों करेंगे ये, अपने पास एक नोटबुक और एक पेन रखेंगे ताकि जो भी चीज़ें हमें नोट डाउन करनी है वो आप लोग इजीली नोट डाउन कर सकें। ठीक है, जब भी आप लोग क्लास में आएंगे प्रॉपरली बेटा क्लास अटेंड करेंगे और क्या करेंगे साथ में कि अपने साथ एक पेन और एक रजिस्टर रखेंगे ताकि जो चीज़ें नोट डाउन करने वाली हैं वो आप लोग नोट डाउन करें। ठीक है, हम कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा आसान बना सकें उतना हम बनाएं। आलियान बेटा आपका कैमरा ऑन नहीं है, बिलाल आपका कैमरा ऑन नहीं है, आप लोग प्लीज़ कैमराज ऑन कर लें। नवीद और फारिस आप लोग कैमराज ऑन कर लें बेटा जल्दी से। आलियान और बिलाल प्लीज़ अपने कैमराज ऑन रखें बेटा। जी जी, फारिस फारिस एंड नवी, थैंक यू। ओके स्टूडेंट्स, सो बेटा देखो, अभी आप लोग जो है ना 15 चैप्टर मैथ्स के और 19 चैप्टर फिजिक्स के, अगर आप इस सोच में बैठे हो कि भाई जब सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी तब हम पढ़ना शुरू कर देंगे, तो बेटा अभी तो कोई क्लियर सिनेरियो है ही नहीं हमारे पास कि कब तक ये मसले चलते रहेंगे और कब तक जो है हमारी पढ़ाई इस तरह जो है वो डिस्टर्ब होगी। तो हमें कोई ना कोई बीच का सोल्यूशन निकालना है। ठीक है, थैंक यू आलियान, नाउ आई कैन सी यू। शहूद का तो चलो कैमरा और आयशा का, बिलाल रह गए भाई। बिलाल साहब जल्दी से कैमरा ऑन कर लें। चलें बिलाल, आई एम सेंडिंग यू टू द वेटिंग रूम और जब आप कैमरा ऑन कर लें तो फिर आप बेटा वापस आ सकते हैं। बिलाल चले गए, आ रहे हैं दोबारा। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, चैप्टर नंबर 3 है आपका लॉगरिथम्स का, चैप्टर नंबर 4 आपका अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का है, चैप्टर नंबर 5 जो है आपका आई गेस फैक्टराइजेशन का है, चैप्टर नंबर 6 भी आपका अल्जेब्रा से रिलेटेड है, चैप्टर नंबर 7 जो है आपका वो मैट्रिसेस का है, चैप्टर नंबर 8 जो है वो आपका वो आपके लिए एक न्यू टॉपिक है। चैप्टर नंबर 9 आपके लिए जो है वो एक न्यू चैप्टर होगा, उसका मैं नाम अभी शेयर नहीं कर रहा हूँ आपके साथ। एक मैथमेटिकल इंडक्शन का है आपका, जो 8 और 9 चैप्टर है उसके अंदर जो है आपने बेटा ये फिर कोई स्टूडेंट बेटा डिस्टरबेंस हो रही है,
प्लीज अपने नाम के साथ आए, आप नाम चेंज कर लें बेटा, नहीं तो मैं आपको वापस भेज रहा हूँ। थैंक यू। वेटिंग रूम में रहे आप? अच्छा जी, तो चैप्टर नंबर 10 जो है वो आपका बेटा वो स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड है, इसमें ग्राफ अगर आप पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 11 जो है वहाँ से ज्योमेट्री स्टार्ट हो जाएगी आपकी। तो बेसिकली बताने का मकसद ये है आप सब लोगों को कि जितने भी आप लोग बेटा चैप्टर्स पढ़ोगे, समझो जो आपकी मैथ की बुक डिज़ाइन हुई है वो इस तरीके से डिज़ाइन हुई है कि सारी बेसिक मैथ ही आपके साथ कवर करेगी। ठीक है, आपकी मैथ्स की बुक इस तरीके से डिज़ाइन हुई हुई है के आपका जो है वो सारा जो है ये कवर करेगा। क्या किस चीज़ को? आपके सारी बेसिक मैथ्स को कवर करेगा। इसके अंदर आप अलजेब्रा भी पढ़ोगे, इसके अंदर आप सेट भी पढ़ोगे, लॉग भी पढ़ोगे, मैट्रिसेस भी पढ़ोगे, ठीक है, फैक्टराइजेशन भी पढ़ोगे, इसके अंदर आप ज्योमेट्री भी पढ़ोगे, थ्योरम्स भी पढ़ोगे, प्रैक्टिकल ज्योमेट्री भी पढ़ोगे, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री भी पढ़ोगे। तो मैथ्स की बुक आपकी इस तरीके से डिज़ाइन होगी कि अगर एक बच्चे को मैथ्स नहीं आती तो वो इस क्लास में आकर भी अच्छे से मैथमेटिशियन बन सकता है, अच्छे से मैथ्स पढ़ सकता है। ठीक है, तो कोई घबराने की बात नहीं। अगर कोई बच्चा मैथ्स में वीक है या समझता है कि यार मैं तो नहीं कूप अप कर पाऊंगा, तो कोई घबराने की बात नहीं है, हम लोग हैं और इंशाल्लाह मैथ्स को इतना आसान और ईजी बना देंगे कि हमारी कोशिश ये होगी कि 100% नंबर हो हर बच्चे के। ठीक है, मेरा पहला सवाल सब बच्चों से यही होता है कि कौन बच्चा है जो 100 out of 100 नंबर लेना चाहता है, तो उस पर सब बच्चे हैंड रेस करते हैं। ठीक है, तो आप सबसे भी यही सवाल है भाई, कौन कौन है आप में से जो चाहता है कि मैथ्स के पेपर में 100 out of 100 नंबर हो मेरे? गुड गुड, इंशाल्लाह इंशाल्लाह सबके आएंगे। लेकिन उसके लिए आपने करना ये बेटा कि जिस तरीके से हम लोग गाइड कर रहे हैं आप उसको प्रॉपर फॉलो करना है। मैथ्स आपका एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि प्रैक्टिस के बगैर आप लोग नहीं कर सकते, तो मैथ्स की प्रैक्टिस भी अपने साथ कंटिन्यूड रखिएगा। ठीक है, बगैर प्रैक्टिस से कुछ नहीं होगा। तो अभी आप लोग नॉर्मल स्कूलिंग तो नहीं कर रहे हैं कि आपकी बहुत कॉपीज फिल करवाई जाएं, लेकिन आप लोगों ने अपने पास बेटा काम करते रहना, जो जो टास्क आपको बताते जाऊंगा वो करते रहना। हम लोग फर्स्ट चैप्टर सेट से स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्लियर कर लेते हैं भाई ये सेट है क्या। ये सिंपल मैथ की तरह तो है नहीं, प्लस माइनस वाला चक्कर तो है नहीं इसमें कि नंबर है उनको प्लस माइनस करना है। तो सेट की जो डेफिनेशन हमारे पास गिवन है वो सेट की डेफिनेशन है, इट इज़ अ कलेक्शन ऑफ जी तनिषा, आपको जो असाइनमेंट और वर्कशीट दिए जाएंगे ना वो आप लूज शीट पे कर सकती हैं। ठीक है, सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब पता नहीं कब से सुनते आ रहोगे डेफिनेशन ये वाली आप, कि भाई सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट, वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। लेकिन इसका मतलब नहीं पता होता, पता तो होती है डेफिनेशन क्या है, लेकिन इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है वो किसी को पता नहीं होती। तो आज हम कोशिश करेंगे कि सेट को पहले समझें, सेट होता क्या है। ठीक है, सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड। वेल डिफाइंड का मतलब क्या है? कलेक्शन है। मिसाल के तौर पर आपने सुना होगा भाई सॉन्ग्स की एक कलेक्शन है। ठीक है, या कोई खवातीन होती है उनके पास कबर्ड में पूरी एक ड्रेस की कलेक्शन होती है ना, पिक्चर की कलेक्शन होती है, एल्बम जिसको हम बोलते हैं, इस तरह सीडी कैसेट्स वीडियोस की कलेक्शन बनी होती है। कलेक्शन का मतलब होता है बहुत सारी चीज़ें जब मिल जाती हैं, अ ग्रुप, अ यूनियन। ठीक है, तो कलेक्शन तो हो गई, किन चीज़ों की? वेल डिफाइंड। सेट होने के लिए पहली चीज़ क्या होनी चाहिए? वेल डिफाइंड। और दूसरी चीज़ क्या होनी चाहिए? डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। फर्स्ट इज वेल डिफाइंड एंड सेकंड इज डिस्टिंक्ट। मैं भी बोर्ड भी शेयर करूंगा और बोर्ड पे लिखवा भी दूंगा, अभी सिर्फ सुन लें आप। ठीक है, अभी ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए ऑनलाइन लर्निंग किस तरीके से ली जाती है, तो आप लोग उससे थोड़ा, क्योंकि नॉर्मल स्कूलिंग की तरह तो है नहीं, तो ये इतनी मुश्किल नहीं है, इसलिए मैं आप लोगों को अभी बहुत ईजी लेके चल रहा हूँ कि हम डिस्कस कर रहे हैं व्हाट इज सेट। सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। अब वेल डिफाइंड का क्या मतलब है, मैं अपनी थोड़ी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा। आई केम अक्रॉस एन इंटरव्यू, जिसको बोलते हैं डेमोस्ट्रेशन किसी टीचर का जैसे लेते हैं, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि भाई वेल डिफाइंड क्या होता है। सेट तो बता दिया क्या होता है, लेकिन वेल डिफाइंड का मतलब क्या है, और मेरे पास कोई एग्जाम्पल नहीं तुमको समझाने के लिए। इसी तरीके से डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, डिस्टिंक्ट का मतलब क्या है, पता तो है जहन में लेकिन मैं डिफाइन नहीं कर पा रहा। तो आप लोगों को ये मसला नहीं होना चाहिए। वेल डिफाइंड का मतलब क्या है, मिसाल के तौर पे मैं कुछ नंबर कॉल कर रहा हूँ, या मिसाल के तौर पे मैं आपके पास कुछ नाम ले रहा हूँ
और आप लोग खुद बता देंगे कि इसमें से ऑड चीज कौन सी है। तो मैं नाम ले रहा हूँ, गोट, काउ, हॉर्स, डॉग, शीप। ये मैंने पांच जानवरों के नाम लिए आपके सामने, गोट, काउ, हॉर्स, डॉग और शीप। इन पांच जानवरों में से एक जानवर है जो इस ग्रुप में फिट नहीं होगा, ऐसा ही है। इन पांच जानवरों में से एक जानवर ऐसा है जो इसमें, और आप सब जानते हैं वो डॉग है, क्योंकि आपने जहन में सोच लिया हाँ भाई काओ गोट ये सारे जो है ना घास खाते हैं, चार पैर वाले हैं सारे जानवर इसमें से। लेकिन डॉग एक ऐसा जानवर है जिसके दांत होते हैं, बड़े बड़े दांत होते हैं, वो गोश्त खोर होता है, वो घास फूस नहीं खाता, ऐसा ही है ना। ये डोमेस्टिक एनिमल तो है वो, लेकिन वो गोश्त खोर जानवर है, कार्निवोर है, हर्बीवोर नहीं है, ठीक है। ये ऑड आ गया, तो इसका मतलब है आपने इस कलेक्शन को वेल डिफाइन कर लिया कि इस कलेक्शन में हम कौन से जानवरों का नाम ले रहे हैं जो के हर्बीवोर है, जो के क्या है, हर्बीवोर है, घास फूस खाते हैं। इसी तरीके से अब मैं आपसे कुछ एक और चीज शेयर करता हूँ। मिसाल के तौर पे मैं नंबर ले रहा हूँ 2, 4, 6, 8, 13। इसमें से एक नंबर ऐसा है जो इस ग्रुप में फिट नहीं हो रहा, 2, 4, 6, 8, 13। आपने अपना IQ यूज करते हुए अंदाजा लगाया कि सर जो नाम ले रहे हैं ये तो इवन नंबर्स हैं सारे, लेकिन इसमें 13 जो नंबर है, जो एक नंबर आ रहा है 13, वो 13 इसमें फिट क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि वो इवन नंबर नहीं है। क्लियर है सबको? क्लियर है एवरीवन? बताने का मकसद ये है तो ये सारे सेट किस तरीके से हम पढ़ सकते हैं कि सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। वेल डिफाइंड भी समझ में आ गया कि वो पूरा एक कलेक्शन जो है वेल डिफाइंड हुई भी हो, सेट ऑफ फर्नीचर, सेट ऑफ डेज ऑफ अ वीक, सेट ऑफ ऑड नंबर्स, और डिस्टिंक्ट का मतलब भी समझ में आ गया कि सेट के अंदर जो मेंबर्स आ रहे हैं वो एक दूसरे से क्या होने चाहिए, डिस्टिंक्ट होने चाहिए। अब हम बढ़ रहे हैं कि हम एक सेट को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। अब हम किस तरफ जा रहे हैं कि हम एक सेट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। सेट को या किसी भी चीज़ को बेटा रिप्रेजेंट किया करने के लिए हमें पूरा एक मेथड फॉलो करना पड़ता है। तो हम सेट को बच्चों रिप्रेजेंट करते हैं किसी कैपिटल अल्फाबेट से, किसी कैपिटल अल्फाबेट से, ABCD का जो कैपिटल अल्फाबेट होता है। मिसाल के तौर पे ए इज अ सेट, बी इज अ सेट। सेट को जब हम रिप्रेजेंट का मतलब है नाम देना। हम सेट को नाम कैसे देंगे? नवी साहब जाग जाए, सो गए आप, सोना नहीं है, थोड़ी सी ग्लास रहती है उसके बाद सो जाना, ठीक है? हाँ जी, तो क्या है सेट, सही है? सेट की रिप्रेजेंटेशन क्या है कि हम सेट को हमेशा नाम कैसे देंगे? कैपिटल अल्फाबेट से। और सेट को लिखेंगे कैसे? कर्ली ब्रैकेट में। ये तो पढ़ा है हम सबने, है ना? सेट को लिखते कैसे हम लोग? कर्ली ब्रैकेट में लिखते हैं। क्लियर है? अब मैं बच्चों आपके साथ अपना बोर्ड शेयर कर रहा हूँ, अपना व्हाइट बोर्ड, और उस पर हम लिख कर सीखेंगे कि सेट की रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है। सेट की डेफिनेशन सबको समझ में आ गई है? अगर सेट की डेफिनेशन में आ गई है तो आप लोग अपना हैंड वेव कर सकते हैं या विक्ट्री का साइन बना दें कि यस सर समझ में आ गई सेट की डेफिनेशन। सेट इज अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। आप लोग इस तरह वी साइन बना सकते हैं कि हाँ भाई हमें सर समझ में आ गया। ओके मरियम, थैंक यू, समझ में आ गया है मरियम को। पारस साहब, थैंक यू। आयशा, सुहेल, बेटा आपको समझ में आया? अगर समझ में आया तो आप इस तरह साइन शो कर सकती हैं।
ओके थैंक यू, थैंक यू तानिया, तानिया ने भी लाइक का वो दिया है। अच्छा स्टूडेंट्स, नाउ आई विल शेयर माय बोर्ड विद यू, ताकि हम लोग जो है थोड़ा इसको लिख कर भी देख सकें कि कैसे हम लोग लिखते हैं। ठीक है, स्टूडेंट्स आई होप आप सबके साथ ये बोर्ड शेयर हो रहा होगा। ठीक है, और होप मेरी वीडियो भी क्लियर आ रही होगी आपके पास। तो हमने बेटा जो चैप्टर स्टार्ट किया है वो है सेट। सेट की सबसे पहले हमने देखी है डेफिनेशन, व्हाट इज अ सेट, कलेक्शन ऑफ दो चीजें होना जरूरी है सेट में, वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स कैसे होने चाहिए, वेल डिफाइंड और डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट का मतलब है एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट, हमें कोई कंफ्यूजन ना हो कि फला साहब कौन है, फला साहब कौन है। फिर हमने देखा, हमने भी डिस्कस किया कि सेट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो सेट की रिप्रेजेंटेशन बच्चों कैसे होगी, हमेशा कैपिटल अल्फाबेट से, कैपिटल अल्फाबेट ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, और सेट के जो मेंबर्स हैं उसको हम लिखेंगे कर्ली ब्रैकेट में। ठीक है, शुरू में बहुत मसला होगा कर्ली ब्रैकेट बनाने में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस हो जाएगी। तो हमने आगे बात बेटा, अब जैसे मैंने एक सेट लिखा ए जिसके अंदर मेंबर है 2, 4, 6, 8, तो बेटा ये सेट वेल डिफाइंड कैसे, ये सेट वेल डिफाइंड बेटा इस तरीके से क्योंकि इसके जो मेंबर है मुझे नजर आ रहे हैं वो है इवन नंबर। तो सेट ए is a set of even numbers, the set A is a set of first four even numbers. इसके अंदर जो बेटा चीजें लिखी होती है उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट। सेट के अंदर जो मेंबर्स लिखे होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट। एक ऑब्जेक्ट और दूसरा ऑब्जेक्ट के बीच में गैप कैसे देते हैं, कॉमा से। एक और दूसरा ऑब्जेक्ट के बीच में गैप कैसे देते हैं बच्चों, कॉमा से। ये कॉमा बताएगा कि ये पहला मेंबर है, ये पहला ऑब्जेक्ट है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, ये तीसरा ऑब्जेक्ट है और ये चौथा ऑब्जेक्ट है। क्लियर एवरीवन? तो सेट की रिप्रेजेंटेशन कैसे की जाती है, सेट इज ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय एन कैपिटल अल्फाबेट लाइक बी, एक सेट है जिसके अंदर मैं लिख रहा हूँ चेयर, टेबल और भी बहुत सारे हो सकते हैं, चलते रहते हैं। ठीक है, तो आगे बात, तो सेट को रिप्रेजेंट करेंगे कैसे हम लोग, किसी कैपिटल अल्फाबेट से, इसको लिखेंगे कर्ली ब्रैकेट के अंदर, और इसके जो ऑब्जेक्ट्स होंगे वो नंबर भी हो सकते हैं और वो कोई नाम भी हो सकता है। जैसे यहाँ पर मैंने नाम लिखा है चेयर, टेबल, तो ये वेल डिफाइंड कैसे, इसको देखकर आपको पता चलेगा, आपने अपने आईक्यू से बता दिया कि सर ये तो सेट ऑफ फर्नीचर है, क्योंकि इसके अंदर जो भी चीज़ें आ रही हैं, जो भी ऑब्जेक्ट्स आ रहे हैं। आप अगर इसके अंदर मैं आपको ला के डॉग रख दूँ तो आप कहेंगे सर डॉग जो है इसके अंदर फिट नहीं हो रहा, इस सेट में फिट नहीं हो रहा, इस कलेक्शन में फिट नहीं हो रहा। ये बिल्कुल ऐसे ही है, आपने बहुत सारे सूट की कलेक्शन है, 3-piece सूट की, उसके बीच में जो आपने जो है वो सॉकर का ड्रेस रख दिया, तो वो फिट नहीं होगा ना उसके अंदर, वो उस कलेक्शन में फिट नहीं होगा। जो आपके जिम या स्पोर्ट्स के ड्रेस होंगे इसकी कलेक्शन अलग होगी, जो आपके फॉर्मल ड्रेस होंगे इसकी कलेक्शन अलग होगी। तो इसी तरीके से सेट एक कलेक्शन का नाम होता है और इस कलेक्शन में जो मेंबर आते हैं वो होते हैं वेल डिफाइंड। ठीक है, क्लियर हो गया बेटा ये बात, सेट की रिप्रेजेंटेशन समझ में आ गई, किस तरह सेट को रिप्रेजेंट करते हैं।
सेट के अंदर जो चीजें लिखी होती है उसको एलिमेंट्स या ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। दो एलिमेंट्स के बीच में फर्क कैसे करेंगे हम लोग, तो हमें वेल डिफाइंड और डिस्टिंक्ट समझ में आ गया, हम कॉमा की मदद से करेंगे। मैं मिसाल के तौर पे आपको कुछ एग्जांपल्स बताता हूँ इसकी, कि मैं कॉमा का मतलब क्या बता रहा हूँ। कि मिसाल के तौर पे एक सेट है एक्स, और उसके बीच में लिखा हुआ है 2, 3, 4, 5। अब कोई मुझे बता सकता है इसके अंदर कितने मेंबर्स हैं, किसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं? आप लोग हाथ के इशारे से बता सकते हैं कि 1 है, 2 है, 3 है, 4 है या 5 है। इसके अंदर कितने ऑब्जेक्ट्स लिखे मैंने? जी, फारिस ने जवाब दिया है, तनीषा ने भी जवाब दिया है, और कोई क्या जवाब दिया है? मैं नहीं बता रहा, मैं अभी जब सब जवाब देंगे तो बता दूंगा। अब्दुल राफे, आपको समझ में आ रहा है कितने मेंबर्स हैं इसके अंदर? आप हाथ के इशारे से बता सकते हैं बेटा, कैमरा के आगे। अच्छा, 4 हैं। और तानिया क्या बता रही है? तानिया कितने हैं बेटा मेंबर्स इस सेट में, कितने मेंबर्स हैं? अच्छा, फारिस साहब बता रहे हैं कि इसके अंदर एक मेंबर है, और फारिस साहब बिल्कुल सही बता रहे हैं, क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि बेटा जब भी मेंबर के बीच में डिफरेंस आता है तो बीच में कॉमा लगता है। अगर ये ऐसे लिखा होता ना, 2, 3, 4, 5, तो अब ये 4 मेंबर होते, 1, 2, 3, 4, लेकिन क्योंकि बीच में कोई कॉमा नहीं आया, इसका मतलब ये पूरा एक ही मेंबर चल रहा है, 2345। तो ये एक ही मेंबर है, ये एक ही एलिमेंट है, गॉट इट? तो जब हमें एलिमेंट्स के बीच में गैप लाना होता है तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं? कॉमा का इस्तेमाल करते हैं। आई होप अब आपको ये कॉमा वाली बात समझ में आ गई होगी कि कॉमा का इस्तेमाल कब होता है। ठीक है, तो दो एलिमेंट्स के बीच में गैप लाने से पहले हम क्या लगाते हैं? कॉमा लगाते हैं। अब बच्चों, सेट के ऊपर ऑपरेशंस कौन कौन से अप्लाई होते हैं, या इससे पहले हम देख लेते हैं सेट की रिप्रेजेंट जो नोटेशन है वो कौन कौन सी होती है। नोटेशन मैं बताता हूँ, आपको समझाता हूँ नोटेशन क्या होती है। नोटेशन का मतलब है सेट की रिप्रेजेंटेशन। मिसाल के तौर पे आप अपना नाम इंग्लिश में भी दे सकते हैं, आप अपना नाम उर्दू में भी लिख सकते हैं, आप अपना नाम हिंदी में भी लिख सकते हैं। ये तीनों अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, नाम आपका सेम है, लेकिन तीनों अलग लैंग्वेज में उसका लिखने का तरीका डिफरेंट होगा। तो इसी तरीके से समझ लें कि सेट की नोटेशन बच्चों 3 तरीके की होती है, आप इसे अक्सर जानते भी होंगे। ठीक है, तो सेट नोटेशन 3 तरीके की होती है। एक होती है टेबुलर फॉर्म, सेट नोटेशन एक होती है टेबुलर नोटेशन, या टेबुलर फॉर्म भी बोल सकते हैं इसको, फॉर्म भी बोल सकते हैं। दूसरी हमारे पास होती है डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म। मैं मिसाल देके भी समझाऊंगा अभी ये तीनों। फारिस बेटा हंसी आ रही है, क्या बात है? नवीद हंसा रहे हैं। अच्छा, और थर्ड हमारे पास है सेट बिल्डर फॉर्म। ठीक है बच्चों, तो सेट को रिप्रेजेंट करने के हमारे पास कितने मेथड हैं? सेट की 3 नोटेशन है। पहली नोटेशन है टेबुलर, समझो ये एक ही चीज होगी और एक ही चीज को 3 अलग अलग जबानों में हम लिखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, जबाने तो नहीं बोलना चाहिए, नोटेशन बोलना चाहिए। मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ कि एक ही चीज की 3 अलग अलग शक्लें हैं ये। ठीक है, मतलब उन तीनों का सेम ही होगा। तो पहली है टेबुलर फॉर्म। टेबुलर फॉर्म में क्या होता है बच्चों? आंसर नंबर में लिखा हुआ होता है। टेबुलर फॉर्म में क्या होता है? आंसर हमारे पास नंबर्स में लिखे हुए होते हैं। मिसाल के तौर पे मैंने लिखा एक सेट ए, 2, 4, 6। ठीक है, अब अगर नंबर्स में हमने आंसर दिया हुआ है तो इसको बोलते हैं टेबुलर फॉर्म। इसी सेट को मैं डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में कैसे लिखूंगा, यानी कि मैं इंग्लिश में अपना नाम कैसे बताऊंगा? तो डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में हम क्या करेंगे, इसको डिस्क्राइब कर देंगे। डिस्क्रिप्टिव फॉर्म अपने नाम से ही क्लियर है कि डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में बच्चों हम लोग क्या करते हैं, डिस्क्राइब कर देते हैं। मिसाल के तौर पे मैं इसको डिस्क्राइब कर दूं, ए इज अ, कर्ली ब्रैकेट में लिखना चाहो तो लिख सकते हो, उसके बगैर भी लिख सकते हैं इसको हम, सेट ऑफ फर्स्ट थ्री इवन नंबर। समझ
नहीं बात तो ये और ये चीज सेम तो है। अगर आप इस पर गौर करो, ये तीन इवन नंबर में शुरू के, अगर इसी को आप डिस्क्राइब करके लिख दोगे तो इस फॉर्म को क्या बोलते हैं बच्चों, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म। ठीक है, इसी सेट को जो टेबुलर फॉर्म में लिखा हुआ था हमने कैसे लिख दिया, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म। अब आती है थर्ड और थोड़ी मुश्किल फॉर्म, इसको बोलते हैं सेट बिल्डर। इसको हम क्या बोलते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म। सेट बिल्डर फॉर्म में बच्चों क्या होता है कि हम लोग ए लिखेंगे और हर चीज को एक्स के बराबर रख देंगे। मैं चलो ये थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ। ये दोनों चीजें समझ में आ गई। मिसाल के तौर पे अगर मैं सेट अपना चेंज करूं 1 2 3 4 और ये आगे चलता जा रहा है, ये चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, यानी कि ये इनफाइनाइट सेट है। इनफाइनाइट शो करने के लिए हम क्या करते हैं, डॉट डॉट बना देते हैं, ये नंबर आगे चलते ही जाएंगे। लाजमी बात है, हम 1 लाख नंबर तो इसमें नहीं लिख सकते ना प्रैक्टिकली, तो हम क्या करेंगे इसको यहाँ तक कंटिन्यूड रखने के लिए हम इसमें डॉट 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 बना देंगे। क्लियर है? तो अगर एक सेट ऐसे लिखा हुआ है, आप मुझे कोई बता सकता है कौन से नंबर है ये? तो ये सेट ऑफ, इनको बेटा हम बोलते हैं नेचुरल नंबर। क्या होते हैं ये, 1 2 3 4 जो हमारे नंबर होते हैं, ये होते हैं नेचुरल नंबर। तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर। तो हमने क्या किया, इसी सेट को जो कि टेबुलर फॉर्म में लिखा था, इसको डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में कैसे लिखेंगे, इस तरीके से। क्लियर है? दिस इज टेबुलर फॉर्म, जिसमें नंबर्स में लिखा होगा, इस फॉर्म को हम बोलेंगे टेबुलर फॉर्म। और अगर उसी सेट को हम इंग्लिश में डिस्क्राइब करके लिख दें तो इस फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म। ठीक है, आपकी मैथ्स की बुक में बेटा पहले चैप्टर में एक्सरसाइज स्टार्ट होने से पहले ही सारे सेट लिखे हैं, सेट ऑफ इवन नंबर, सेट ऑफ ऑड नंबर, होल नंबर, तो उनको रिव्यू कर सकते हो। अगर फिर भी ना रिव्यू कर पाओ तो मुझे बता देना, मैं यहाँ बोर्ड पर लिखवा दूंगा। क्लियर है? अभी आपको मसला आ रहा होगा, सर आपने 1 2 3 4 को नेचुरल नंबर क्यों बोला है, क्योंकि बेटा ये 1 2 3 4 नेचुरल नंबर्स कहलाते हैं। ठीक है, 1 3 5 7 9 ऑड नंबर कहलाते हैं, 2 4 6 8 इवन नंबर, जो 2 से डिविजिबल है वो इवन नंबर कहलाते हैं। ठीक है, फिर होल नंबर्स भी होते हैं, इंटीजर्स भी होते हैं, ये सारे लिखे हुए वहां पर। अभी हम उस बहस में नहीं जा रहे किसको क्या बोलते हैं, अभी हम देख रहे हैं कि सेट को रिप्रेजेंट करने के कितने तरीके होते हैं। एक होती है टेबुलर फॉर्म, एक होती है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म, और एक होती है सेट बिल्डर। इनकी फर्दर एग्जाम्पल्स भी हम लोग देखेंगे, और साथ ही साथ हम क्या करेंगे, अगले ऑपरेशन सेट पे वो भी पढ़ेंगे। तो आज का, क्योंकि हमारा मीटिंग टाइम ओवर होने वाला है, तो हम लोग क्या करते हैं, एक दफा रिकॉल कर लेते हैं कि आज हमने क्या पढ़ा। आज हमने मैथ्स का इंट्रोडक्शन देखा, मैथ्स का पेपर इंट्रोडक्शन भी दे दूंगा कि 100 नंबर का पेपर किस तरीके से आता है, कितने सेक्शन होते हैं, कितने सवाल अटैम्प्ट करने होते हैं। और हमने क्या देखा कि सेट क्या होता है, सेट की डेफिनेशन समझी, और साथ ही साथ सेट को लिखने का तरीका देखा कि सेट को प्रेजेंट कैसे करते हैं, सेट को नाम कैसे देते हैं, सेट के अंदर मेंबर कैसे लिखते हैं, एक मेंबर और दूसरे मेंबर के बीच में डिफरेंस कैसे करते हैं। और प्लस हमने देखा कि सेट के अंदर लिखने के तरीके कितने होते हैं। सेट के अंदर लिखने के तीन तरीके हैं, एक है टेबुलर फॉर्म, एक है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म, और एक है सेट बिल्डर फॉर्म। इसकी फर्दर एग्जाम्पल्स और आगे की एक्सरसाइज हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। मैं आप सबको अनम्यूट कर रहा हूँ, तो आप लोग अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाहे तो वो पूछ सकते हैं, और बोर्ड नजर नहीं आ रहा, किसको नजर नहीं आ रहा था बोर्ड भाई, वो ब्लर हो गया होगा बेटा, कैमरा जूम इन जूम आउट होने के से ब्लर हो जाता है। अब्दुल राफे को मैंने अनम्यूट कर दिया है, आयशा सुहेल को मैंने अनम्यूट कर दिया है, आलियान को मैंने अनम्यूट कर दिया है, आयशा रिजवान को मैंने अनम्यूट कर दिया है, फारिस को मैंने अनम्यूट कर दिया है, मरिया मैसन को अनम्यूट कर दिया है, नवीद को नहीं करूंगा क्योंकि आदि ज्यादा मैं एक्सप्लेनेशन सुन नहीं पाई क्योंकि इंटरनेट कनेक्शन की वजह से कुछ नहीं समझ में आ रहा था। कौन कह रही है, आयशा? मैं आयशा सुहेल। अच्छा आयशा बेटा, ये जो अभी लेक्चर मैंने लिया ना, ये मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ साथ साथ, तो मैं इसको जो है अपलोड कर दूंगा, तो आप वहां से इसको दोबारा सुन सकते हैं। ठीक है, और अगर फिर भी कोई मसला हो